process is, the half-life for the first process is T1 and that for the second process is T2. What is the effective half-life of the nucleus? तो इधर च मेनली तो तुसी रिजल्ट ही याद रखना बेटा होगी या देखो कि थानू पता होना चाहिए दवा कि कोई भी जो तो रेडियोएक्टिव सब्सटेंस डिके करता वा है ना ता ओरिजिनल नंबर ऑफ न्यूक्लियाई कट दे जान्दे और थानू याद होएगा कि आफ्टर टाइम टी जो ओरिजिनल नंबर ऑफ न्यूक्लियाई है वो n रह जाएगा जबकि स्टार्टिंग पे जीरो टाइम पे वो n नॉट सी तो आ जेड़ा फार्मूला है जेनु तुसी रेडियोएक्टिव डिके लॉ बोलदे हो पुत्र इधर विच लैम्डा की है डिके कांस्टेंट और डिके कांस्टेंट दा जो हाफ लाइफ दे नाल कंसर्न है या मीन लाइफ दे नाल कंसर्न है ओ थानू रिजल्ट्स आपा ऑलरेडी वैसे तो मैं थ्योरी दसे सीगे कि जेडी हाफ लाइफ है ओ 0.693 बाय लैम्डा है और जेडी मीन लाइफ है ओ 1 बाय लैम्डा है ठीक है हुन पुत्र इदे विच जेड़ा न्यूमेरिकल मैं थानू लिखाया जेड़ा सिर्फ रिजल्ट ही तुसी याद रखना बड़ा इंपॉर्टेंट कांसेप्ट है कि देखो ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਰੇਡੀਓਐਕਟਿਵ ਸਬਸਟੈਂਸ ਹੈ ਉਹ ਡਿਕੇ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜਦੋਂ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਡਿਕੇ ਦਾ ਕਾਰਨ ਹੋ ਸਕਦਾ ਵਾ ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਐਂਡ ਤੱਕ ਸਿਰਫ ਅਲਫਾ ਪਾਰਟੀਕਲਸ ਹੀ ਐਮਿਟ ਹੋ ਰਹੇ ਜਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਐਂਡ ਤੱਕ ਇਕੱਲੇ ਬੀਟਾ ਪਾਰਟੀਕਲਸ ਹੀ ਐਮਿਟ ਹੋ ਰਹੇ ਪਰ ਇੱਥੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇੱਥੇ ਡਿਕੇ ਦਾ ਕਾਰਨ ਜਿਸ ਨਿਊਕਲੀਅਸ ਦੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਡਿਕੇ ਦਾ ਕਾਰਨ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਸੈਸਿਸ ਹੈ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਅਲਫਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਦੂਜਾ ਬੀਟਾ ਮੈਂ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਲਈ ਨਾ ਅਲਫਾ ਬੀਟਾ ਦੀ ਤੋ ਅਲਫਾ ਕਰਕੇ ਜੋ ਉਹਦੀ ਹਾਫ ਲਾਈਫ ਹੈ ਉਹ T1 ਹੈ ਉਹ T1 ਹੈ ਔਰ ਬੀਟਾ ਕਰਕੇ ਉਹਦੀ ਹਾਫ ਲਾਈਫ T2 ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਇਕੁਇਵਲੈਂਟ ਹਾਫ ਲਾਈਫ ਕੱਢਣੀ ਹੈ ਪੁੱਤ ਤੋ ਇਹ ਗੱਲ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਇਕੁਇਵਲੈਂਟ ਹਾਫ ਲਾਈਫ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਨਿਕਲੇਗੀ ਆ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਆ ਗਿਆ ਬੜਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਤੋ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਕਹਿ ਦੇ ਕਿ ਇੱਕ ਮਤਲਬ ਰੇਡੀਓਐਕਟਿਵ ਨਿਊਕਲੀਅਸ ਹੈ ਤੋ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਸੈਸਿਸ ਹੋ ਰਹੇ ਆ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਉਹ ਡਿਕੇ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤੋ ਪਹਿਲੇ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਦਾ ਡਿਕੇ ਕਾਂਸਟੈਂਟ ਲੈਮਡਾ 1 ਹੈ ਦੂਸਰੇ ਦਾ ਲੈਮਡਾ 2 ਹੈ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਫਿਰ ਇਫੈਕਟਿਵ ਲੈਮਡਾ ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਸਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਨਵਰਸਲੀ ਪ੍ਰੋਪੋਰਸ਼ਨਲ ਹੈ ਨਾ ਲੈਮਡਾ ਔਰ ਹਾਫ ਲਾਈਫ ਜਾਂ ਮੀਨ ਲਾਈਫ ਤੋ ਇਹ ਦੋ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਤੁਹਾਡੀ ਟਿਪਸ ਤੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਇਨ ਐਡੀਸ਼ਨ ਟੂ ਥੀਸ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਠੀਕ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਕਨਸੈਪਟ ਹੈ ਹੁਣ ਇੱਕ ਹੋਰ ਨਿਊਮੈਰੀਕਲ ਲਿਖ ਕੇ ਦੇਖੋ ਬੇਟਾ देखो जितना बड़ा सिंपल जो केस है ए रेडियोएक्टिव सैंपल हैज ए रेडियोएक्टिव सैंपल हैज 6 × 10⁻¹⁸ एक्टिव न्यूक्लियाई एट ए सर्टन इंस्टेंट How many of these nuclei will still be in the active state after 2 half-lives? देखो बेटा तो बेसिकली नंबर ऑफ
ओरिजिनल न्यूक्लियर याद तो होया थानू 6 × 10⁻¹⁸ और n दी वैल्यू कढ़नी है और टाइम जेड़ा वा 2 हाफ लाइफ देता हो ठीक है हुन आ जेड़ा फार्मूला है अगर आपा इनु अप्लाई करिए है ना तो हुन थोड़ा जा ध्यान की रखना पुत्र देखो गल नु सीधा समझो कि आफ्टर फर्स्ट हाफ लाइफ जो आ नंबर है वो इधर हाफ रह जाना तो इधर मतलब आफ्टर सेकंड हाफ लाइफ और रह जाना 1/4 आफ्टर थर्ड फोर्थ एंड nth हाफ लाइफ 2^n और ये जड़ा न्यूमेरिकल है वो इस फार्मूला दे कंपैरेटिवली इने नाल करना इजी है ठीक है numerical ਤੁਸੀਂ ਆ 2 ਲਿਖਣਾ ਸਿਰਫ ਨਾ ਤੁਹਾਡਾ 1/4 ਰਹਿ ਜਾਣਾ ਕੰਮ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਹਾਫ ਲਾਈਫ ਪੁੱਛੀਆਂ ਹੋਣ ਉਹਨੇ ਬੋਲੀਆਂ ਹੋਣ ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਬੇਟਾ ਦੇਖੋ हाँ देखिए हुन अगर थोड़े सामने इसी गल को ध्यान दो कि थ्योरी वाला पोर्शन आज थोड़ा ज्यादा वा कि आ जेड़ा पॉइंट है इनु तुसी log 2 ओवर लैम्डा लिखते हैं 0.69 log 2 हां नेचुरल log 2 दी वैल्यू हुंदी है ये बड़े कम दी वैल्यू है ना ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਨੇਚਰਲ ਲੌਗ 2 ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਲੈਂਡਾ ਇਨਟੂ ਹਾਫ ਲਾਈਫ ਹੋ ਗਈ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਦੋਨੋਂ ਸਾਈਡਸ ਦਾ ਐਂਟੀ ਲੌਗ ਲਈਏ ਤਾਂ 2 ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ e ਲੈਂਡਾ a ਬਣ ਜਾਏਗਾ ਇਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੈ ਨਾ ਸੋ ਦੇਖੋ ਬੇਟਾ ਮੀਨਸ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਐਕਚੁਅਲੀ ਆ ਇੱਥੇ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਬਣ ਰਿਹਾ ਕਿ ਆ ਤੁਹਾਡੀ ਹਾਫ ਲਾਈਫ ਹੈ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਡੀਕੇ ਕਨਸਟੈਂਟ ਹੁਣ ਆ ਜਿਹੜਾ ਪੋਰਸ਼ਨ ਹੈ ਮਾਈਨਸ ਲੈਂਬਡਾ ਟੀ ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਆ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਜਰੀ ਉੱਤੇ ਹਾਫ ਲਾਈਫ ਹੈ ਉੱਤੇ ਪੂਰੀ ਹੈ लैम्डा एलिमिनेट कितना हो सकता है कोई एडमिट कर दिया है एक कम चीज एक
ਸਰ e ਰੇਸਟ ਬਾਰ ਲੈਂਡਾ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਿਆ ਭਾਈ ਤੇ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਇਸ ਆ ਆਪਾਂ ਪੋਪਰ ਵਰਡ ਕਰ ਗਏ ਸੌਰੀ ਆ ਦੇਖੋ ਆਪਾਂ ਆ ਕਰਨਾ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਇਦਾਂ ਕਰੀਏ ਆ ਹੈ ਤੋ n ਓਵਰ n ਨਾਟ ਦੀ ਵੈਲਿਊ e ਮਾਈਨਸ ਲੈਂਡਾ t ਹੈ ਤੋ ਲੋਗ ਮਾਈਨਸ ਲੈਂਡਾ t ਹੋਣਾ ਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਲੋਗ 2 ਕੀ ਹੈ ਲੈਂਡਾ t 2 ਹੈ ਨਾ ਤੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਆ ਵਾਲਾ ਲੈਂਡਾ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਇੱਥੇ ਪੁੱਟ ਕਰ ਦਾਂ log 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 ठीक है तो आ साडे को एक रिलेशन आ गया ਹੁਣ ਆ ਵੈਲਿਊ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ 0.69 ਹੈ ਨਾ ਤੋ ਇਹਨੂੰ ਐਂਟੀ ਲੌਗ ਲੈ ਕੇ ਅਸੀਂ ਸੋਲਵ ਕਰ ਸਕਦੇ ਤੋ ਪਰ ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪੈਣੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਦੋਵਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਕੰਮ ਚੱਲ ਜਾਣਾ ਇੱਕ ਆ ਵਾਲੀ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਔਰ ਇੱਕ ਆ ਵਾਲੀ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨੂਮੈਰੀਕਲੀ 0.693 ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਲੈਂਡਾ ਤੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਲੀਮੀਨੇਟ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪੈਣੀ ਇਹਦੀ ਬਟ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਚੱਲ ਜਾਣਾ ਕੰਮ ਪਰ ਹੁਣ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਚੱਲੀਏ ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਨੂਮੈਰੀਕਲ ਸਰ ਇਹ ਜੇ ਆਪਾਂ n ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕੱਢਣੀ ਸੀ ਨਾ ਹੈ n ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਹਾਂ n ਦੀ ਕੱਢਣੀ ਸੀ ਇੱਥੇ ਜਦੋਂ ਆਫਟਰ ਸੈਕਿੰਡ ਡਿਗੇ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਕੰਮ ਬਣ ਗਿਆ ਪਹਿਲਾਂ ਲਿਖੋ ਫਿਰ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਇਹਦਾ ਆਨਸਰ ਸਰ ਇਦਾਂ ਹੀ ਹੋਣਾ ਕੋਈ ਨਿਊਮੈਰੀਕਲ ਫਾਰਮ ਚ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਨਿਊਮੈਰੀਕਲ ਨੰਬਰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਨੰਬਰ ਚ ਹੀ ਹੋਣਾ ਹੁਣ ਜਿੱਦਾਂ ਦੇਖੋ ਆ ਫਾਰਮ ਆ ਗਈ ਨਾ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਐਂਟੀ ਲੌਗ ਲੈ ਕੇ ਇਸ ਫਾਰਮ ਚ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਤੋ ਆ ਫਾਰਮ ਆ ਗਿਆ ਹੁਣ ਐਕਚੁਅਲੀ ਜਿੱਦਾਂ ਸੁਪੋਜ਼ ਕਰੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਾਂ ਕਿ ਇੱਕ ਰੇਡੀਓਐਕਟਿਵ ਸੈਂਪਲ ਹੈ ਉਹਦੀ ਹਾਫ ਲਾਈਫ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸੁਪੋਜ਼ ਸੇ 2 ਡੇਜ਼ ਤਾਂ ਆਫਟਰ 4 ਡੇਜ਼ ਉਹਦੇ ਨੰਬਰ ਆਫ ਨਿਊਕਲੀਆਈ ਕਿੰਨੇ ਬਚਣਗੇ ਅਨਡਿਕੇਟ ਕਿੰਨੇ ਬਚਣਗੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਉੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਫਾਰਮੂਲਾ ਕਿਹਾ ਇਹੀ ਫਾਰਮੂਲਾ ਵੀ ਕੰਮ ਆ ਜਾਏਗਾ ਵੀ ਆਹ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਵਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲੋਂ ਡਬਲ ਆ 4 ਹੈ ਆ 2 ਹੈ ਤੋ ਇੱਥੇ 2 ਦੀ ਪਾਵਰ 2 ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਹੈਨਾ ਤੋ ਆਫਟਰ ਫਸਟ ਹਾਫ ਲਾਈਫ ਆਫਟਰ ਸੈਕਿੰਡ ਹਾਫ ਲਾਈਫ ਆਫਟਰ ਥਰਡ ਹਾਫ ਲਾਈਫ ਕਿੰਨੇ ਨਿਊਕਲੀਅਰ ਅਨਡਿਕੇ ਰਹਿ ਜਾਣਗੇ ਤੋ ਉਹ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਉਹ ਡਾਇਰੈਕਟ ਜਿਹੜਾ ਪਿਛਲਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਸੀ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਆਪਾਂ ਐਮ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਐਨ ਨੋਟ ਓਵਰ 2 ਦੀ ਪਾਵਰ ਐਨ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਕੰਮ ਆ ਜਾਣਾ ਪਰ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਮੰਨ ਲਓ ਮੈਨੂੰ ਕਵੇ ਕਿ ਹਾਫ ਲਾਈਫ ਹੈਗੀ ਹੈ 10 ਡੇਜ਼ ਤੇ ਦੱਸੋ ਆਫਟਰ 12 ਡੇਜ਼ ਕਿੰਨੇ ਅਨਡਿਕੇਟ ਨਿਊਕਲੀਅਰ ਰਹਿ ਜਾਣਗੇ ਤੋ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਆ ਹੈ ਸਮਾਲ ਟੀ ਹੈ ਇੱਧਰ ਦੇਖੋ ਮੁਝੇ ਉਹ ਹੋਏਗਾ 12 ਡੇਜ਼ ਤੇ ਆ ਹੈ 10 ਡੇਜ਼ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇੱਥੇ 2 ਦੀ ਪਾਵਰ 1.2 ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਠੀਕ ਹੈ ਤੋ ਮਤਲਬ ਐਕਸਪੋਨੈਂਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਡੀਲ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਪਏਗਾ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ 2 ਦੀ ਪਾਵਰ 1.2 ਕੱਢ ਕੇ ਤਾਂ ਡਾਇਰੈਕਟ ਰਿਜ਼ਲਟ ਐਨ ਕੱਢ ਸਕਦੇ ਮਤਲਬ ਥੋੜ੍ਹੀ ਕੈਲਕੂਲੇਸ਼ਨ ਫਾਸਟ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੋਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ ਚੱਕਰ ਹੈ ਨਾ ਸੋ ਇਹ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਹੋਰ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਇਸੇ ਪੁਆਇੰਟ ਨੂੰ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਦਾ ਡਿਕੇ ਕਾਂਸਟੈਂਟ
the decay constant for radioactive sample is, for radioactive sample of copper is, copper di gal ho rahi hai, the decay constant for radioactive sample copper is 1.516 into 10 raised to power minus 5 per second. The decay constant for the radioactive copper sample is 1.516 into 10 raised to power minus 5 per second. Find the activity of sample containing one milligram of copper and atomic mass of copper has 63.5 gram per mole. मतलब थानू एक कॉपर का सैंपल दिता वा बेटा और तुसी ओदी एक्टिविटी निकाल दी है. एक्टिविटी का मतलब हुंदा भी एक सेकंड दे विच किन्ने न्यूक्लियाई डिके कर रहे. तो एक्टिविटी नो असी dN by dt तो भी कर सकते हैं बेटा. ते एक्टिविटी नो असी लैम्डा एन तो भी कर सकते हैं ना. तो एक्टिविटी डिपेंड करती है कि उस वक्त अनडिकेट न्यूक्लियाई कितने हैं. और आज का लैम्डा है ये तो डिके कांस्टेंट है ये तो थाने दिता है पर एन की वैल्यू तुसी मोल कांसेप्ट तो कर सकते हैं. क्यों? क्योंकि जेड़ा थोड़े कोल अवेलेबल कॉपर सैंपल है ओदा मास थाने दिता होया 1 मिलीग्राम जबकि ओदा एटॉमिक मास दिता होया 63.5 ग्राम. मींस अगर 63.5 ग्राम सैंपल हुंदा तां ओदे च न्यूक्लियाई होने सीगे एवोगैड्रो दे बराबर ते 1 मिलीग्राम च किन्ने होने है ओ एन. ठीक है, मायने गल है कुछ है ना. तू कैलकुलेट मत, कोई मुश्किल काम नहीं. ज्यादा कैलकुलेशन च थोड़ी प्रॉब्लम आती है ना न्यूमेरिकल्स. समझ आ भी रही है अर्शिया गुलाटी? मोहनदीप देखो बेटा, जिस तरह नाइंटी% ऑफ ए रेडियोएक्टिव सैंपल इज लेफ्ट अनडिकेड, 90% ऑफ ए रेडियोएक्टिव सैंपल इज लेफ्ट अनडिकेड after time small t has elapsed, what percentage of the initial sample, what percentage of the initial sample will decay in a total time of 2t? देखो हुन ये जड़ा न्यूमेरिकल है बेटा इधर जो की कह रहा कि आफ्टर टाइम टी अनडिकेट न्यूक्लियाई है गया 90%
कट जाएगा, है ना। तो आ देखियो बेटा, आ है अनडिकेड, ठीक है, आ अनडिकेड वाला कंसेप्ट है, तो डिके हो जाएगा आ वाला, आ डिके कर गया, इन्हें डिके हो गया। तो कितने परसेंट डिके की थे, तो तो आ एनोड इतने आ चुका 0.9 नहीं, उन्हें से ध्यान रखना मान 0.9 नहीं है, तो उन्हें क्या कितने टाइम बाद वो टाइम टी नहीं है, 2T है, है ना। तो 1 माइनस आई बने हम इन सॉल्व करना साढ़े लिए कितना होएगा सॉल्व, ज्यादातर नहीं उत्थे थानू लॉग एंटी लॉग लेना पड़ेगा, मतलब लॉग एंटी लॉग दी जड़ी कैलकुलेशन है वो थानू उत्थे वर्क थोड़ा करना पड़ेगा, समझ आई गल, तां सॉल्व होएगा, अदरवाइज प्रॉब्लम आती है, ज्यादा नहीं होंगे मेन दे विच, ज्यादा नहीं होंगे इस तरह के न्यूमेरिकल्स, बट मैं एग्जांपल दसिया थानू दी लॉग टू गिवन होएगा ना, हां हां वो फिर गिवन होएगा डिमांड दे ऊपर थानू मिल जांदा। फिर देखो एक लिखो पुत्र, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन ऑफ बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन ऑफ न्यूट्रॉन एंड हीलियम आर 1.1 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट एंड 7 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट रिस्पेक्टिवली। तो कैलकुलेट एनर्जी रिलीज्ड इन दिस प्रोसेस, कैलकुलेट एनर्जी रिलीज्ड इन दिस प्रोसेस, ठीक है। तो हम उधर की करना पुत्र देखो, आ जो है ना एक बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन है ये, और आ दो रिएक्टेंट्स सेम ही है, तो आ जो दो सेम रिएक्टेंट्स है उना दी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन आ है, तो इना कुल टोटल कितने न्यूक्लियॉन्स है,
4. तो रिएक्टेंट की टोटल एनर्जी हो गई 4 into 1.1 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और प्रोडक्ट की बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियन इतनी है, और इसके को आ है तो ये बन गई 4 into 28. तो इन दोनों का जो डिफरेंस आएगा वो एनर्जी रिलीज्ड होगी, है ना। तो इस एनर्जी जो है एनर्जी डिफरेंस लगाएंगे तो वो एनर्जी रिलीज्ड होगी 23.6। हां ये ध्यान से रखना, मतलब ये बाइंडिंग एनर्जी नहीं है, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियन है, तो उन्हें टोटल बाइंडिंग एनर्जी कन्वर्ट करने के लिए तुसी नंबर ऑफ न्यूक्लियन नाल मल्टीप्लाई करना, मतलब ये छोटे-छोटे पॉइंट्स है बट इंपॉर्टेंट बड़े हैं। जितना कि अगली स्टेटमेंट लिख लो, टू रेडियो एक्टिव मटेरियल्स, टू रेडियो एक्टिव मटेरियल्स X1 एंड X2 हैव डिके कॉन्स्टेंट्स 10 लैम्डा एंड लैम्डा रिस्पेक्टिवली। Two radioactive materials X1 and X2 have decay constants 10 lambda and lambda respectively. If initially they have the same number of nuclei, the ratio of the number of nuclei of X1 and X2 will be, the ratio of the number of nuclei of X1 to that of X2 will be 1 by small e after a time. After time, ज्यादा मुश्किल काम नहीं है ना, विच एकम फिर लिखो पुत्र,
binding energy per nucleon, binding energy per nucleon for carbon 12 is, binding energy per nucleon for carbon 12 is 7.68 mega electron volt, 68 mega electron volt, and for carbon 13 is 7.74 mega electron volt. Calculate energy required to remove 1 nucleon from carbon 13. गाल कुछ भी नहीं है पुत्र, देखो तो एक्चुअली कार्बन 12 की बाइंडिंग एनर्जी कितनी है 7.68 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर न्यूक्लियन, तो इनटू 12 कर दो तो इसकी टोटल बाइंडिंग एनर्जी आ गई, और इसकी टोटल बाइंडिंग एनर्जी आनी है 13 × 7.74, तो इन्हें दोनों का डिफरेंस जेड़ा आएगा वो एनर्जी रिक्वायर्ड है टू रिमूव 1 इलेक्ट्रॉन 1 न्यूक्लियन फ्रॉम कार्बन 13. सर 13 पहला नहीं आएगा पी 13 नहीं, डिफरेंस लेना ना, आज ज्यादा बार काट है डिफरेंस लेना, मतलब पता डिफरेंस ही दसना ऑप्शन च. कार्बन 13 है उसी जो अपन एक न्यूक्लियन काट रहे हैं, मतलब -C1 = C12 होएगा ना, तो उस हिसाब ना 13 × 7.74 -12 × 7.68 नहीं आएगा, और डिफरेंस ही कुछ कह रहे हैं मैंने. अच्छा मतलब माइनस प्लस का सानू कुछ माइनस वन का कोई चक्कर नहीं है, वो डिफरेंस ही ना, वो उधर इतने पहले आना लिखता सी ना मैं कार्बन 12 उधर तो बाद चो लिखा तो इस करके आना डिफरेंस ही है, उधर कोई रेलेवेंस नहीं कि केनू पहला लिखा कोई बाद चो डिफरेंस है. तो हुन देखो जेड़ा ये रेडियो एक्टिविटी वाला कंसेप्ट है, फिर मैं दोबारा वही रिपीट कर रहे हैं, फार्मूला का ये जो दो तीन ही है, बट इधर कैलकुलेशन से कई बार लॉग दे करके ना चक्कर पै जाता, वो थोड़ी प्रैक्टिस कर लो है ना, बुक थानू दसी हुई है उधर तो ट्राई करो डीसी माइनस है ना, प्रैक्टिस लाई है, बाकी तो जिद्दां हुण तुहाडे बुक मान लो प्रदीप है या कोई भी होर बुक है फिजिक्स दी, वो तो थानू मतलब जदों फ्री बैठे हैं या लग रहा भी हुण कंपटीशन की तैयारी करनी है इस बुक चो कर लिया, हुण कोई होर बुक है या कोई प्रॉब्लम है उहनू पकड़ो ते सॉल्व करो फिर गल बननी है, मतलब उदां नहीं होएगी कि आप कही कि हूँ वो स्टेज है कि जो सानू मतलब अगर आप रेंडम वेच भी कोई क्वेश्चन सिलेक्ट करते हैं है ना, भी साढ़े सामने कोई भी क्वेश्चन आता तो 50% घट्टो घट्ट क्वेश्चन सॉल्व होने चाहिए है घट्टो घट्ट अपने आप, तो यहाँ मतलब है भी आप हम तैयारी कर चुके हैं, मीनस जो 50% तो घट सॉल्व हो रहे हैं तो यह मतलब कमी है, काफ़ी कमी, ईवन 50% भी घट ही है बट उदा अदरवाइज भी वधिया रैंक दे लई 50% अटैम्प्ट अगर हो जाती है तो वो अच्छी मनी जाती है, कॉलेज वधिया मिल जाएगा सबू, बट अदरवाइज मीनस इदा दी प्रॉब्लम्स नू हम टॉपिक वाइज नू छड़ के